हेलो स्टूडेंट, वेलकम टू द ज्ञान मंजरी विद्यापीठ महुआ ऑनलाइन एजुकेशन। आई अभय व्यास इज टुडे गोइंग टू रिज्यूम अवर कंप्यूटर सिलेबस विथ चैप्टर नंबर 3। द चैप्टर नेम दैट इज इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस। इन द फर्स्ट टर्म वी हैव डिस्कस अबाउट द बेसिक थिंग फ्रॉम चैप्टर नंबर 1 एंड 2, राइट? इन दैट केस वी हैव लर्न अबाउट द basic processing of computer, input, processes and output related things we have learned. After that, we have seen about the history of a computer, generations of a computer, what is software, what is hardware, what is firmware, right? This kind of basic topics we have learned. Now, the same thing we are going to learn in chapter number 3, that is input and output devices. Right. You all are very much aware about this, all the inputs and output devices in the previous standards. Some of the same thing which is available in your chapter number 3, that is input and output devices, and something new we will learn within this particular topic. So, this is your book of computer, chapter number 3, that is input and output devices. Right? जिसे पहले जब भी आप 6 to 8 के अंदर स्टडी किया होगा आपने, at that time there was such kind of chapter name, that is peripherals of computer, right? So peripheral ka matlab, these all are the input and output devices, that is the peripherals, right? So here input and output devices are there, these all are the peripherals, and what is the need of these input and output devices, iski zarurat kya hai? To input devices or output devices ki main requirement hai to work with a computer, right? How you will interact with a computer with the help of input and output devices, right? How will you see the result which is generated by the computer with the help of these particular devices? So this is the main use. In a short, input and output devices written as I/O devices. You can see over here in the cursor portion, I/O devices. That is the input and output devices, right? So input and output devices is basically पेरिफेरल्स ऑफ कंप्यूटर। उसके अंदर हम जो है वो पहले इनपुट के बारे में थोड़ा डिस्कस करते हैं कि इनपुट का मतलब क्या। तो इनपुट दैट मीन्स व्हाटएवर द इंफॉर्मेशन यू एंटर इनसाइड अ कंप्यूटर विच इज नोन एज इनपुट, राइट? जो भी इंफॉर्मेशन आप कंप्यूटर के अंदर सेंड कर रहे हो, कंप्यूटर को पास ऑन कर रहे हो, उसे दे रहे हो, उसे हम इनपुट कहेंगे। एंड आफ्टर द प्रोसेसिंग व्हाटएवर द रिजल्ट विच इज जनरेटेड बाय द कंप्यूटर विच इज नोन एज आउटपुट डिवाइसेस, right? So this is called input and output devices. Now this is the basic introduction of input and output devices, right? अभी input and output devices जो है उसके साथ human को ही work करना होगा, right? Human can interact with this input and output devices. So in that case we are going to discuss about the input device. So what is input device? So as we have discussed that the input device is a device that provides input to the computer. Computer को जो है वो input के तौर पर कोई data send करना हो, so we can give to this particular data to computer with the help of input devices, right? So what are the input devices are there? कौन कौन से input devices available है different types of? So that input devices which is given over here. You all are very much aware about the common input device, that is keyboard. Second thing is given over here, that is point and draw device, right? Point and draw device, that means mouse, joystick, these all are the point and draw devices. Scanning device, right? Scanners, different types of scanners are there which convert the hard copy content into soft copy, so it is known as scanner. So scanning devices, इलेक्ट्रॉनिक कार्ड बेस्ड डिवाइसेस, जो क्रेडिट कार्ड डेबिट कार्ड आपने देखे होंगे, आपके पापा के पास होंगे या तो आपके पास होंगे, so these all are the electronic card based devices. Then speech recognition devices, right? जो हमारा वॉइस जो है उसे identify करता है, उसे हम speech recognition device कहते हैं. Then vision based devices, जो eye होती है, right? So iris की मदद से आप अपनी identity जो है वो prove कर सकते हो. So these all are the different types of input devices available in this chapter. So now we are going to learn each and every device. So from the keyboard we are going to start the things.
एज यू ऑल नो दैट कीबोर्ड के द्वारा आप जो है वो किसी भी इंफॉर्मेशन को टाइप कर सकते हो और उस इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर के अंदर सेंड कर सकते हो, कंप्यूटर को दे सकते हो, राइट। सो कीबोर्ड के अंदर जो है वो कौन कौन सी इंफॉर्मेशन आप कंप्यूटर के अंदर टाइप कर सकते हो, सो दिस डेटा विच इज गिवन ओवर हियर दैट कीबोर्ड अलाउज एंटरिंग अल्फाबेट्स डिजिट सिंबल्स इन टू अ कंप्यूटर। कीबोर्ड के अंदर जो है अल्फाबेट होते हैं, डिजिट्स होते हैं, राइट, और अलग अलग प्रकार के सिंबल्स होते हैं, जैसे कि फुल स्टॉप, कॉमा, एस्ट्रिक साइन, एट द रेट साइन, एक्सप्लेनेशन मार्क, एंड साइन, ग्रेटर देन लेस देन साइन। सो दिस ऑल आर द स्पेसिफिक कैरेक्टर्स जो कीबोर्ड के अंदर होते हैं, राइट। नॉर्मली जो बाजार में कीबोर्ड मिलता है उसके अंदर कितनी की होती है, जो बटन्स होते हैं ना कीबोर्ड के अंदर, उसे हम नॉर्मली की कहते हैं। सो नॉर्मली कीबोर्ड कंटेन्स मोर देन 100 कीज, राइट। बेसिकली दो टाइप के कीबोर्ड्स आते हैं, एक तो नॉर्मल कीबोर्ड एंड सेकेंड देर इज मल्टी मीडिया कीबोर्ड। नॉर्मल कीबोर्ड के अंदर जो है वो कम की होती है, राइट, बट मोर देन 100 की तो उसके अंदर होती है। और मल्टी मीडिया जो कीबोर्ड आता है उसके अंदर जो है वो मल्टी मीडिया, किसी भी आपको अगर आपको वीडियो प्ले करना हो, ऑडियो सुनना हो, तो ये सारी चीजें जो है ना उसे हम मल्टी मीडिया कहते हैं। तो ये मल्टी मीडिया प्ले करने के लिए, पॉज करने के लिए, उसे फॉरवर्ड करने के लिए, नेक्स्ट प्रीवियस में मूव करवाने के लिए, तो ये सारी की जो है वो वहां पर एक्सटर्नल आती है, राइट। सो पर्टिकुलरली दिस इज द बेसिक थिंग्स अबाउट द कीबोर्ड। तो कीबोर्ड के अंदर जो है वो दो टाइप्स है और दोनों कीबोर्ड के अंदर मोर देन 100 कीज जो है वो आती है। नाउ कीबोर्ड के अंदर जो है वो कौन कौन सी कीज कीबोर्ड कंटेन करता है, सो फर्स्ट ऑफ ऑल दैट इज इंग्लिश अल्फाबेट फ्रॉम ए टू जेड कैपिटल एंड स्मॉल बोथ द थिंग्स, देन डिजिट्स फ्रॉम 0 to 9 एंड मैथमेटिकल ऑपरेटर्स प्लस माइनस। यहां पर जो है ना वो मल्टीप्लीकेशन के लिए एस्ट्रिक साइन का यूज होता है, देयर इज अ पर्टिकुलर जो स्टार आता है वो एस्ट्रिक साइन यहाँ पर दिया गया है तो इसका यूज होता है। पंक्चुएशन मार्क्स एंड साइंस आर देयर, देन फंक्शन कीज, राइट, अलग अलग प्रकार के फंक्शंस जो है वो आप फंक्शन की मदद से ऑपरेट कर सकते हो, फ्रॉम F1 to F12, देन एंटर की फॉर एग्जीक्यूशन। अगर किसी भी चीज को आपको एग्जीक्यूट करना है तो यहां पर जो है वो एंटर की के तौर पर एक की आती है, देन स्पेस बार की टू गिव द स्पेस, बैक स्पेस की अगर आपको किसी भी चीज को जो है वो इरेज करना है तो यू कैन यूज बैक स्पेस की, यू कैन यूज डिलीट की। व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन बैक स्पेस एंड डिलीट, बैक स्पेस विल रिमूव द कंटेंट फ्रॉम राइट टू लेफ्ट हैंड साइड एंड डिलीट की विल रिमूव द कंटेंट फ्रॉम लेफ्ट टू राइट हैंड साइड, राइट, दिस इज द डिफरेंस। देन शिफ्ट की, राइट, किसी भी चीज को अगर आपको शिफ्ट करवाना है सो एट दैट टाइम शिफ्ट की इज यूज्ड एंड मोस्टली शिफ्ट की इज यूज विद द शॉर्टकट की। किसी भी ऑपरेशन को शॉर्ट में अगर आपको कंटेन करना है तो यू विल यूज द शिफ्ट की। देन कैप्स लॉक की, इफ यू वुड लाइक टू टाइप कैपिटल लेटर, इफ यू लाइक टू टाइप स्मॉल लेटर, सो कैप्स लॉक की इज यूज टू स्विच ओवर बिटवीन कैपिटल टू स्मॉल एंड स्मॉल टू कैपिटल। देन टैप की, अगर आपको जो है वो कर्सर को मल्टीपल स्पेस में मूव करवाना है, शिफ्ट करवाना है, तो यू कैन यूज अ टैब की। कंट्रोल की, कंट्रोल की इज बेसिकली यूज टू कंट्रोल द पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी। मेनली यूज जो कंट्रोल की का होता है वो शॉर्टकट की के अंदर यूज होता है। सेम थिंग अल्टर की, अगर किसी भी चीज को आपको अल्टर करवाना है तो शॉर्टकट की के साथ आप अल्टर की का यूज कर सकते हो। एंड लास्ट दैट इज एस्केप की, आपको किसी भी ऑपरेशन को कैंसिल या तो अबॉर्ट उसे स्टॉप करवाना है तो यू कैन यूज द एस्केप की, राइट। सो दिस ऑल आर द कीज अवेलेबल इन अ कीबोर्ड। यू कैन सी द कीबोर्ड इन दिस पर्टिकुलर फिगर, नॉर्मल कीबोर्ड है, इसके अंदर आप जो है वो अल्फाबेटिकल कीज अल्फा न्यूमेरिक की देख सकते हो, नंबर्स और अल्फाबेट दोनों आ गए यहाँ पर। फंक्शन कीज अवेलेबल फ्रॉम F1 to F12, न्यूमेरिक कीज ऑल्सो अवेलेबल ओवर हियर। एट राइट हैंड साइड इन योर कीबोर्ड यू विल फाइंड द न्यूमेरिक कीपैड, जहां पर से आप जो है वो नंबर्स टाइप कर सकते हो और नंबर के साथ ऑपरेशन परफॉर्म करवा सकते हो, कैलकुलेशन परफॉर्म करवा सकते हो। हियर यू कैन सी द कर्सर की, फ्रॉम लेफ्ट राइट टॉप टू बॉटम यू कैन स्विच ओवर। सो दिस काइंड ऑफ बेसिक कीज आर अवेलेबल इन दिस पर्टिकुलर चार्ट, राइट। सो दिस इज द बेसिक थिंग अबाउट द कीबोर्ड। ये जो है वो एक नॉर्मल इन्फॉर्मेशन कीबोर्ड के बारे में थी।
Then the next thing there is point and draw devices. नाम जैसा है वैसा है उसका वर्क है. पॉइंट एंड ड्रॉ मीन्स कि आप किसी भी चीज को पॉइंट आउट करते हो. जैसे कि अभी आप यहाँ पर मेरा कर्सर मूवमेंट जो हो रहा है वो आप देख सकते हो. इट इज कॉल्ड द पॉइंट डिवाइस. राइट, पॉइंट डिवाइस दैट मीन्स यू कैन पॉइंट विद द हेल्प ऑफ माउस. यू कैन पॉइंट टू द एनी पर्टिकुलर पोर्शन ऑफ योर स्क्रीन विद द हेल्प ऑफ माउस. इट इज कॉल्ड पॉइंट डिवाइसेस. एंड ड्रॉ डिवाइसेस विद द हेल्प ऑफ दिस पर्टिकुलर पॉइंटिंग यू कैन ड्रॉ समथिंग. So this is again called the input devices, right? Point and draw devices is again called an input devices. Here, basically this kind of devices which is used to directly interact with any particular portion of a program and portion of a screen. Screen के अंदर किसी भी portion को आप directly point out कर सकते हो with the help of this kind of point and draw devices. तो ऐसे कौन-कौन से devices available हैं? So you can see the name over here. That is joystick, light pen, touch pad, trackball and touch screen. These all are the different types of point and draw devices, right? Joystick mostly used with the gaming purpose. Light pen, with the help of light pen you can write something, and that content which is entered within the computer and you can see in the monitor screen. Ek pad hota hai, pad ke upar aapko jo hai wo light pen ki madad se likhna hota hai. वो जैसे बुक में लिखते हो वैसे यहाँ पर आपको सिर्फ पेन को मूव करवाना होता है, और दैट पर्टिकुलर वॉट एवर द कंटेंट यू आर राइटिंग इन द सरफेस ऑफ दिस टैब, ये जो है वो मॉनिटर के स्क्रीन के ऊपर आपको जो है वो दिखेगा. देन टच पैड. टच पैड के द्वारा आप जो है वो किसी भी चीज को नॉर्मली पॉइंट आउट कर सकते हो. जैसे कि मैं अभी टच पैड का यूज कर रहा हूँ इन माई लैपटॉप. तो टच पैड से मैं अगर मेरे माउस को राइट हैंड साइड मूव करवा रहा हूँ तो ये जो है वो राइट हैंड साइड मूव हो रहा है. लेफ्ट हैंड साइड मूव करवा रहा हूँ कर्सर को तो लेफ्ट हैंड साइड मूव हो रहा है. ये एक पैड ही है, उसके ऊपर आपको जो है वो फिंगर मूव करवानी है. देन ट्रैक बॉल. द नेक्स्ट थिंग दैट इज अ ट्रैक बॉल. ट्रैक बॉल जो है वो गेमिंग पर्पज के लिए यूज होता है. आपको जो है वो ट्रैक बॉल को के ऊपर जो है वो फिंगर को मूव करवाना होता है, और वॉट एवर द ऑब्जेक्ट इन फ्रंट ऑफ द स्क्रीन इट विल मूव अकॉर्डिंग टू योर मूवमेंट ऑन द ट्रैक बॉल. एंड द लास्ट थिंग दैट यू आर यूजिंग एट योर होम दैट इज टच स्क्रीन. राइट, आप सभी अपने फोन के अंदर टच स्क्रीन यूज कर रहे हो. सो विच इज अगेन एन पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस विच इज अगेन एन इनपुट डिवाइस. सो द फर्स्ट डिवाइस वी आर गोइंग टू डिस्कस नाउ दैट इज माउस. So basically mouse is a small device. With the help of mouse you can perform any action by directly interacting with any particular portion of your screen. Screen के ऊपर किसी portion के ऊपर आप mouse के द्वारा जो है वो point out करवा सकते हो, उसके ऊपर click कर उसके अंदर जो है वो operation directly perform करवा सकते हो. किसी भी menu को click कर सकते हो, अपनी screen को resize कर सकते हो, किसी भी ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो. ये सभी चीज जो है वो आप ऑटोमेटिकली परफॉर्म करवा सकते हो. नॉर्मली यहाँ पर एक माउस का फिगर दिया गया है जिसके अंदर माउस के अंदर नॉर्मली जो है वो तीन बटन्स होते हैं, लेफ्ट की, राइट की एंड सेंटर में जो स्पेसिफिक स्क्रॉलिंग का बटन होता है जिसके द्वारा आप जो है वो ऑब्जेक्ट को फ्रॉम टॉप टू बॉटम मूव करवा सकते हो, एंड आप ऑब्जेक्ट के ऊपर क्लिक भी कर सकते हो. Right, so normally mouse are available in a market, mostly either the two or three buttons will be there. Right, दो या तो तीन बटन वाले माउस जो है वो आपको बाजार में नॉर्मली मिलेंगे. सो फर्स्ट वी आर गोइंग टू डिस्कस राइट नाउ अबाउट ऑल द बटन्स विच इज अवेलेबल इन अ माउस. सो फर्स्ट थिंग इज अवेलेबल ओवर हियर दैट इज लेफ्ट क्लिक. मोस्टली माउस का यूज जो है वो हम लेफ्ट क्लिक से परफॉर्म करते हैं. किसी भी आइटम को अगर आपको किसी भी ऑप्शन या तो सब ऑप्शन को अगर आपको क्लिक करना है तो मोस्टली आप जो है वो लेफ्ट क्लिक का यूज करते हैं. देन डबल क्लिक. यू विल हैव टू डबल टाइम क्लिक ऑफ द लेफ्ट की. लेफ्ट की को आप जो है वो डबल दो बार स्पीड में क्लिक करना होता है टू ओपन एनी फाइल और टू ओपन एनी प्रोग्राम. किसी भी प्रोग्राम को अगर आपको ओपन करना है तो आप डबल क्लिक करेंगे लेफ्ट क्लिक को. राइट, सो यू कैन परफॉर्म द पर्टिकुलर एक्शन बाय क्लिकिंग डबल क्लिक. देन राइट क्लिक. राइट, राइट क्लिक इज यूज टू ओपन जो शॉर्टकट प्रोग्राम और द सब प्रोग्राम विच इज इन योर कंप्यूटर. कंप्यूटर के अंदर जो है वो सब प्रोग्राम अगर आपको ओपन करवाने हैं तो आप राइट क्लिक का यूज कर सकते हो.
राइट क्लिक के यूज से जो है ना वो एक पॉपअप, एक मेनू ओपन होगा, पॉपअप वाला छोटा मेनू, उसके अंदर सब ऑप्शंस होंगे। राइट, जैसे कि मैं अभी यहाँ से राइट क्लिक प्रेस कर रहा हूँ तो ये जो है ना वो पॉपअप ओपन हुआ, और यहाँ पर जो है ना वो इस प्रोग्राम का, जो ये प्रोग्राम अभी ओपन है, एडोब रीडर पीडीएफ फाइल अभी ओपन है, तो इसके अंदर जो है इसके सब ऑप्शन अवेलेबल है, तो यहाँ पर से मैं सब ऑप्शन देख सकता हूँ। राइट, दिस इज द यूज ऑफ राइट क्लिक। देन ड्रैग एंड ड्रॉप, किसी भी चीज को आपको अगर एक जगह से लेकर दूसरी जगह मूव करवाना है, सो इट इज कॉल्ड ड्रैग एंड ड्रॉप। ड्रैग मतलब उसे वहां से घसीटना, घसीटना का मतलब यह है कि उसे आपको क्लिक कर जो है, क्लिक अगर आपको लीव नहीं करनी है बट उसे वहां से एक जगह से दूसरी जगह मूव करवाना है, और ड्रॉप का मतलब उसे दूसरी जगह को ड्रॉप कर देना है, उसे वहां पर छोड़ देना है। राइट, एंड एट लास्ट द स्क्रॉल। स्क्रॉल चीज जो है वो है फ्रॉम टॉप टू बॉटम। अभी आप देख सकते हो यहां पर मैं जो है वो इसको स्क्रॉल करवाना हूं। दिस इज द टॉप साइड स्क्रॉलिंग, दिस इज द बॉटम साइड स्क्रॉलिंग। राइट, सो यू कैन परफॉर्म द स्क्रॉलिंग। स्क्रॉलिंग का मतलब टू मूव योर पर्टिकुलर एप्लीकेशन फ्रॉम टॉप टू बॉटम सो दैट यू कैन सी द अपकमिंग और द फॉरवर्डिंग और बैकवर्डिंग अवेलेबल कंटेंट। राइट, सो दिस इज कॉल्ड द स्क्रॉलिंग। दिस इज ऑल अबाउट द माउस। तो माउस के बारे में जो है वो हमने बेसिक सभी चीजें अभी देखी। नेक्स्ट थिंग दैट इज जॉयस्टिक। राइट, जॉयस्टिक का एक इमेज यहां पर है, वो आप देख सकते हो। सो जॉयस्टिक इज बेसिकली एन इनपुट डिवाइस जिसके अंदर ऊपर आप देख सकते हो एक स्टिक है, और इस जॉयस्टिक का यूज नॉर्मली गेमिंग पर्पस के लिए होता है। राइट, अगर आप जो है वो गेम प्ले करना चाहते हो कंप्यूटर में तो आप जो है वो जॉयस्टिक का यूज कर सकते हो। राइट, जॉयस्टिक जो है वो एक इनपुट डिवाइस है। इस स्टिक के ऊपर आपको यहाँ पर जो है वो आपको एक हैंडल दिख रहा है, इस हैंडल को आपको जो है वो पकड़ना है, और इस हैंडल को आपको लेफ्ट राइट टॉप टू बॉटम और इन एनी डायरेक्शन यू कैन मूव दिस हैंडल सो दैट वट एवर द ऑब्जेक्ट अवेलेबल इन अ कंप्यूटर दैट ऑब्जेक्ट विल बी मूव अकॉर्डिंग टू योर मूवमेंट फ्रॉम योर जॉयस्टिक। राइट, जो भी मूवमेंट जॉयस्टिक में आप करोगे तो वो ऑब्जेक्ट मूव होगा, और जॉयस्टिक के ऊपर भी आपको जो है वो मल्टीपल बटन अवेलेबल है, बटन विच इज यूज टू परफॉर्म एनी एक्शन। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक जो है ना वो एक कार, कार तो नहीं बट मैं एक सोल्जर की गेम प्ले कर रहा हूं, तो सोल्जर को अगर मुझे लेफ्ट टू राइट मूव करवाना है सो आई विल मूव द जॉयस्टिक फ्रॉम लेफ्ट टू राइट। राइट, और इफ आई वुड लाइक टू फायर द गन सो एट दैट टाइम टू फायर द गन आई नीड टू क्लिक ऑन द बटन ऑफ विच इज अवेलेबल इन अ जॉयस्टिक। राइट, सो टू परफॉर्म दिस काइंड ऑफ एक्शन द जॉयस्टिक विच इज यूज। राइट, सो नॉर्मली जॉयस्टिक विच इज यूज आइदर टू प्ले द गेम्स, टू प्ले पर्टिकुलर ट्रेनिंग सिमुलेटर्स। ट्रेनिंग सिमुलेटर्स का मतलब कि जो एग्जिस्टिंग एक्चुअल में अवेलेबल नहीं है बट वर्चुअली आपको जो है वो स्क्रीन में दिख रहा है, जैसे कि कार्टून के जो चीज होती है वो वर्चुअली स्क्रीन के ऊपर हम देख सकते हैं। देन स्क्रॉलिंग रोबोट्स, अगर रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी है, जैसे कि नॉर्मली एक ड्रोन जो होता है वो ड्रोन उड़ाना है आपको, तो उसे लेफ्ट टू राइट टॉप टू बॉटम मूव करवाना हो तो आप विद द हेल्प ऑफ जॉयस्टिक यू कैन डू द थिंग्स। सो दिस इज द नॉर्मल यूज ऑफ जॉयस्टिक। द नेक्स्ट थिंग दैट इज अ स्कैनिंग डिवाइसेस। राइट, दिस इज अ काइंड ऑफ स्कैनर। व्हाट इज द यूज ऑफ स्कैनर? स्कैनर जो है उसका एक इमेज यहां पर आपको आप देख सकते हो, जिसके ऊपर यहां पर जो स्काई कलर का स्पेसिफिकली थिंग्स जो दिख रहा है वो उसकी सरफेस है। सो मेन यूज ऑफ स्कैनर इज दैट स्कैनर इज अ मशीन विच कैन कन्वर्ट द हार्ड कॉपी कंटेंट इनटू सॉफ्ट कॉपी। राइट, कंप्यूटर के अंदर किसी भी बुक का, किसी भी पेज को अगर आपको एज अ सॉफ्ट कॉपी चाहिए, या तो किसी भी फोटोग्राफ आपके पास हार्ड कॉपी में है उसे कंप्यूटर के अंदर सॉफ्ट कॉपी में चाहिए, तो व्हाट यू विल डू, यू विल पुट दिस फोटोग्राफ एंड योर कंटेंट टू दिस स्पेसिफिक सरफेस, और उसके ऊपर पुट करने के बाद स्कैनर का ये जो स्पेसिफिक सरफेस है उसे आप क्लोज करोगे एंड यू कैन क्लिक ऑन दिस पर्टिकुलर बटन लाइक स्टार्ट स्कैनिंग। सो दिस पर्टिकुलर हार्ड कॉपी कंटेंट विच इज कन्वर्टेड टू द सॉफ्ट कॉपी एंड एट लास्ट यू कैन सी दिस सॉफ्ट कॉपी विद इन योर कंप्यूटर। राइट, सो हार्ड कॉपी को सॉफ्ट कॉपी में कन्वर्ट करवाने के लिए स्कैनर मशीन का यूज होता है। राइट, जो भी कंटेंट आप इसके सरफेस के ऊपर रखते हो एंड वेन यू क्लिक ऑन द स्टार्ट स्कैनिंग एट दैट टाइम इसके सरफेस के ऊपर एक लाइट बीम जो है वो
फ्रॉम टॉप टू बॉटम एज एन रिफ्लेक्शन ऑफ लाइन इट विल स्क्रॉलिंग फ्रॉम टॉप टू बॉटम। ये जो है ना वो एक लाइट बीम सिग्नल जो होते हैं वो उसे स्कैन करते हैं उसके सरफेस के ऊपर, और जो भी डेटा, जो भी फोटोग्राफ या तो जो भी इंफॉर्मेशन आपने इसके सरफेस के ऊपर पुट की है उसे एज एन इलेक्ट्रिकली रीड करते हैं और उस कंटेंट को कंप्यूटर के अंदर पेस्ट करते हैं, राइट। सो द डेटा विच इज स्कैनिंग ओवर हियर एंड एट लास्ट इट विल बी प्रेजेंटेड इन अ कंप्यूटर डिजिटली, राइट। इलेक्ट्रॉनिक इमेज जो है उसकी एक क्रिएट हो जाती है कंप्यूटर के अंदर डिजिटली। सो दिस इज द मेन यूज ऑफ स्कैनर, राइट। सो दिस इज द नॉर्मल स्कैनर। ये जो हम देख रहे हैं वो एक नॉर्मल स्कैनर का फोटोग्राफ है। स्कैनर के कई टाइप्स होते हैं, राइट। देर आर मैनी टाइप्स ऑफ स्कैनर अवेलेबल। सो हियर वी आर गोइंग टू डिस्कस द फर्स्ट टाइप, दैट इज द बार कोड स्कैनर, राइट। यहां पर जो आप देख सकते हो वो एक बार कोड स्कैनर। अभी बार कोड स्कैनर जो है वो नॉर्मली उसका यूज क्या होता है, उसका एक डायरेक्टली एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। जब भी आप किसी भी मॉल में या तो किसी भी मार्ट में जाते हो, किसी भी शॉप में, तो जब भी आप प्रोडक्ट परचेस करते हो, सो एट लास्ट जब भी उसके बिल जो है वो प्रिपेयर होता है, वो बिल बार कोड स्कैनर की मदद से प्रिपेयर होता है। सभी प्रोडक्ट्स के पीछे जो है ना वो बार कोड का एक सिंबल लगा हुआ होता है, उसके अंदर स्पेसिफिक कोड होते हैं और हॉरिजॉन्टल पर्टिकुलर लाइंस होती है, ब्लैक एंड व्हाइट के कॉम्बिनेशन में हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, उसे हम नॉर्मली बार कोड कहते हैं। और बार कोड जो है ना वो सभी प्रोडक्ट के डिफरेंट होते हैं, अलग अलग बार कोड होते हैं, और उस कोड उस जो ये हॉरिजॉन्टल ब्लैक एंड व्हाइट कॉम्बिनेशन में जो लाइंस होती है उसके अंदर डिजिटली इंफॉर्मेशन जो है ना वो लिखी हुई होती है। प्रोडक्ट के नेम, उसका डिस्क्रिप्शन, उसकी क्वांटिटी, उसका प्राइस, वो डिजिटली उस बार कोड के अंदर जो है ना वो प्रिंटेड होता है। तो उस इंफॉर्मेशन को जो है ना वो रीड करना होता है, जब भी उसे एक मैकेनिज्म से रीड किया जाए तो उसकी प्राइस, उसका नेम, उसकी क्वांटिटी और वो सभी इंफॉर्मेशन कंप्यूटर के अंदर ऑटोमेटिकली जो है ना वो आ जाती है। तो वो स्कैनिंग का वर्क जो है वो कौन करता है, बार कोड स्कैनर करता है। इस स्कैनर को क्या करना होता है, स्कैनर को जो है ना वो स्कैन किया जाता है हर एक प्रोडक्ट के पीछे मार्क किया हुए बार कोड के ऊपर, और जब भी ये स्कैन करता है तो ऑटोमेटिकली उस प्रोडक्ट का नेम, उसकी क्वांटिटी, उसकी प्राइस और वो सब जो है ना वो ऑटोमेटिकली बिल के अंदर, कंप्यूटर के अंदर जो है ना वो पेस्ट हो जाता है, राइट। तो ऐसे बार कोड स्कैनर जो है ना वो वर्क करता है। बारकोड स्कैनर के अंदर एक कोडिंग मैकेनिज्म जो है ना वो किया जाता है, उसका नाम है यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड। बेसिकली देयर इज अ स्टैंडर्ड कोडिंग सिस्टम कोड यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड। सो बारकोड रीडर जो है ना वो ये यूपीसी, दैट इज यूनिवर्सल प्रोडक्ट कोड फॉर्मेट का यूज करता है, और उस फॉर्मेट के मुताबिक ये बारकोड इंफॉर्मेशन को वो कन्वर्ट करता है कंप्यूटर के अंदर डिजिटली, right? So this is the main use of barcode scanner, which is used in a mart, which is used in a particular shop. There are another types of scanner is also available in a market, like optical character reader, right? Optical character reader जैसा भी एक scanner आता है, उसका main use जो है वो क्या है कि suppose ये textbook है, इस textbook के अंदर अगर मुझे ये paragraph type करना होता है तो मैं क्या करता हूँ, वर्ड या तो नोटपैड टूल को ओपन करता हूँ और इस पैराग्राफ को जो है ना फ्रॉम दिस सम स्कैनर हैव फैसिलिटी, ये जो लाइन है वहां से मैं टाइपिंग स्टार्ट करता हूँ। अभी ये टेक्सचुअल इन्फॉर्मेशन मुझे मैन्युअली लिखनी ना पड़े तो ऑप्टिकल स्कैनर जैसा एक स्कैनर आता है, जिसका यूज जो है वो क्या होता है कि आपको जो है ना उस स्कैनर को यहाँ पर इस मशीन को यहाँ पर से स्कैन करना शुरू करना चाहिए, सम स्कैनर हैव वहां से। तो ये स्कैनर को आप सिंपली उसके अंदर स्टार्ट स्कैनिंग बटन प्रेस करोगे और ये जो टेक्सचुअल कंटेंट है उसे आप स्कैन करोगे तो ये ऑटोमेटिकली ये कंटेंट जो है ना वो कंप्यूटर के अंदर ऑटोमेटिकली राइट हो जाएगी, तो आपको मैन्युअली लिखनी ना पड़े। सो वैसा स्कैनर को ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर कहते हैं। जो भी टेक्सचुअल कंटेंट किसी भी बुक के ऊपर हो या तो किसी भी मैगजीन्स के ऊपर लिखी हो उसके ऊपर अगर आप ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर कर मशीन है उसे आप स्कैन करते हैं फ्रॉम योर हैंड, सो ये इंफॉर्मेशन ऑटोमेटिकली कंप्यूटर के अंदर पास हो जाती है विद द एडिटिंग मोड,
एडिटेबल डॉक्यूमेंट हो जाता है, मतलब आपको मैन्युअली टाइप नहीं करना है, सिर्फ आपको स्कैन करना है और वो कंटेंट जो है वो ऑटोमेटिकली कंप्यूटर के अंदर जो है वो आ जाएगी। तो वैसे मशीन को जो है वो ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर भी आप कह सकते हो, राइट। सो दिस इज द अनदर टाइप ऑफ स्कैनर। नेक्स्ट देयर इज ओएमआर, ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो फुल फॉर्म ऑफ ओएमआर, देयर इज ऑप्टिकल मार्क रीडर। नाउ ओएमआर का मतलब ये कि जो भी आप एमसीक्यू शीट देखते हो, राइट, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं, उसके अंदर क्या होता है, ऐसी एक शीट होती है, उसके अंदर आपको जो है ना वो पर्टिकुलर ऑप्शन को फिल करना होता है बाय डार्क पेन, बाय ब्लू और ब्लैक पेन। सो वंस यू फिल दिस पर्टिकुलर ओएमआर शीट, आफ्टर दैट ओएमआर करकर एक मशीन आता है, उस मशीन के अंदर इस शीट को पास ऑन करना होता है और वो मशीन जो है ना वो ऑटोमेटिकली जहां पर भी आपने ये डार्क सर्कल किया होता है उसे रीड करकर एट लास्ट ऑटोमेटिकली रिजल्ट जो है ना वो ये मशीन जनरेट करकर आपको देता है, राइट। विद द हेल्प ऑफ सम लाइट बीम एंड सम टेक्नोलॉजी इट विल आइडेंटिफाई योर फील्ड सर्कल एंड बेस्ड ऑन दिस ऑटोमेटिक सिस्टम इट विल एट लास्ट जनरेट द रिजल्ट ऑटोमेटिकली, राइट। सो रिजल्ट को जो है ना वो ऑटोमेटिकली जनरेट करकर आपको जो है वो फाइनली रिजल्ट जो है वो देता है। वैसे मशीन को आप ओएमआर कहते हैं, ऑप्टिकल मार्क रीडर। तो फुल फॉर्म ऑफ ओएमआर, दैट इज ऑप्टिकल मार्क रीडर, राइट। तो दिस इज अगेन वन टाइप ऑफ स्कैनर, ये जो है ना वो स्कैनर की एक टाइप ही है। नेक्स्ट टाइप ऑफ स्कैनर, दैट इज मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन, राइट। बेसिकली बैंक के अंदर आपने अगर चेक को देखा हो, राइट, बैंक के अंदर जो चेक हम लिखते हैं, राइट, उस चेक के ऊपर चेक नंबर जो लिखा हुआ होता है ना वो मैग्नेटिक इंक का यूज कर उसके अंदर जो है ना वो चेक का नंबर लिखा हुआ होता है, वो चेक के अंदर बॉटम साइड में उस चेक का नंबर दिया गया होता है, राइट। सो कई बार क्या होता है कि कई फ्रॉड्स होते हैं, या तो डुप्लीकेट चेक आता है, तो डुप्लीकेट चेक को आप जो है ना वो आइडेंटिफाई कर सको कि ये ओरिजिन, ये जो है ना वो डुप्लीकेट चेक है और ये ओरिजिनल चेक है। तो ओरिजिनल चेक को आइडेंटिफाई करने के लिए उसके ऊपर मैग्नेटिक इंक से चेक का नंबर लिखा हुआ था। आपके पेरेंट्स के पास अगर चेक बुक है तो आप चेक बुक के अंदर बॉटम साइड देखोगे तो वहां पर चेक का नंबर होगा और वो नंबर मैग्नेटिक इंक के साथ लिखा हुआ होता है, राइट। सो मैग्नेटिक इंक के अंदर आयरन ऑक्साइड की मदद से उस चेक का नंबर जो है ना वो उस पर्टिकुलर चेक के ऊपर लिखा हुआ होता है। तो उस चेक को आइडेंटिफाई करने के लिए कि ये चेक जो है ना वो ओरिजिनल है, फ्रॉड नहीं है, तो वो आइडेंटिफिकेशन के लिए मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन कर एक मशीन आता है और उस मशीन के अंदर आपको क्या करना होता है, चेक को पास करना होता है। सो वंस यू पास द चेक टू दिस मशीन इट विल आइडेंटिफाई दैट द चेक इज ओरिजिनल एंड पर्टिकुलर नंबर इज रिटन विद द हेल्प ऑफ मैग्नेटिक इंक। सो इट विल आइडेंटिफाई द इंफॉर्मेशन, और ये सिर्फ आइडेंटिफाई ही नहीं करता है चेक को, once they read the information from the check it will detect the customer information and this information will automatically sorted within the computer, computer ke andar wo information automatically jo hai na wo aa jati hai by just reading the magnetic ink from the check book, check particular check, it will automatically reflect the customers all the information within the computer, right। so identify bhi hota hai aur check के अकॉर्डिंगली जो भी कस्टमर है उसकी सारी इंफॉर्मेशन कंप्यूटर के अंदर जो है वो आ जाती है, राइट। सो ह्यूमन से जो मिस्टेक होती है चेक आइडेंटिफाई करने के लिए वो मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन मशीन से सॉल्व हो जाती है। सो दिस इज अगेन वन टाइप ऑफ स्कैनर, ये जो है ना वो एक टाइप का स्कैनर ही है। नेक्स्ट थिंग, देयर इज इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, राइट। इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, यहां पर उसका एक मशीन दिया गया है, राइट, जो ऑटोमेशन करने की एक सिस्टम इंडिया में आई थी कि भाई आपको जो है ना वो ऑनलाइन सिस्टम्स का यूज करना है, आपको मैन्युअली मनी का यूज नहीं करना है एक दूसरे को देने के लिए। तो जब भी आप पेट्रोल पंप में गए होंगे, या तो आपके फादर ने या तो आपने विद द हेल्प ऑफ एटीएम कार्ड, क्रेडिट या तो डेबिट कार्ड का यूज करके आपने पेमेंट किया होगा, तो ये मशीन के बॉटम साइड या तो टॉप साइड आपको क्या करना होता है, इस कार्ड को जो है वो एंटर करना होता है। देन यू हैव टू एंटर 4 digits योर पासवर्ड। आफ्टर एंटरिंग दिस 4 digits पिन योर ट्रांजेक्शन विल परफॉर्म,
राइट सर, ये मशीन जो है वो क्या करता है, किसी भी मशीन, किसी भी कार्ड को, किसी भी क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड को एज अ इनपुट एंटर करता है और उसके मदद से अपना पेमेंट जो है वो यहाँ पर से परफॉर्म करता है। तो दिस काइंड ऑफ थिंग यू कैन परफॉर्म विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर। ये एक नॉर्मल कार्ड रीडर है। एटीएम मशीन भी आपने देखा होगा, राइट? एटीएम मशीन, एटीएम का फुल फॉर्म दैट इज ऑटोमेटिक टेलर मशीन, राइट? सो बैंक एटीएम मशीन, ऑटोमेटिक टेलर मशीन, कार्ड्स एंड क्रेडिट कार्ड्स आर सच स्मॉल प्लास्टिक कार्ड दैट कंटेन इंफॉर्मेशन अबाउट द कार्ड होल्डर। तो ये जो बेसिकली इलेक्ट्रॉनिक कार्ड होते हैं ना, वो कार्ड एक प्लास्टिक के कार्ड बने हुए होते हैं, उसके अंदर जो है ना वो इलेक्ट्रॉनिकली आपकी इंफॉर्मेशन रीड राइट की जाती है, राइट? इंफॉर्मेशन एक बार राइट होती है विद इन दिस प्लास्टिक कार्ड, प्लास्टिक चिप, तो वो इंफॉर्मेशन को ये सारे जो मशीन होते हैं इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, उसके अंदर से वो इंफॉर्मेशन को रीड करते हैं, राइट? सो दिस इज द इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, गेटिंग? सो बेसिकली आज हमने ये, आज के लेक्चर में हमने जो ये सभी चीज देखी वो एक इनपुट डिवाइसेस के बारे में थी। मैं क्विकली इसे रिवाइज कर देता हूँ। पहले हमने स्टार्ट किया था कीबोर्ड से, राइट? कीबोर्ड इज एन वन टाइप ऑफ इनपुट डिवाइसेस, देन पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस विच कंटेन्स माउस, जॉयस्टिक, राइट? दिस पर्टिकुलर टू थिंग विच इज नोन एज पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस। एमसीक्यू में क्वेश्चन आएंगे व्हाट आर द पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइसेस, सो माउस एंड जॉयस्टिक, दिस बोथ आर द पॉइंट एंड ड्रॉ डिवाइस। देन द स्कैनर डिवाइसेस विच कैन कन्वर्ट द हार्ड कॉपी इन टू सॉफ्ट कॉपी, राइट? तो स्कैनर के टाइप में हमने देखा है बार कोड स्कैनर, देन ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर, देन वी हैव डिस्कस अबाउट द ओएमआर ऑप्टिकल मार्क रीडर, देन एमआईसीआर दैट इज मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकग्निशन, देन इलेक्ट्रॉनिक कार्ड रीडर, राइट? दिस ऑल आर द थिंग्स विच इज अवेलेबल इन अ स्कैनिंग डिवाइस। ये सारे डिवाइसेज जो है ना वो स्कैन करते हैं। इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल डिस्कस अबाउट द स्पीच एंड विजन डिवाइसेस। आज के लेक्चर जो है वहां पर हम, यहाँ पर आज का लेक्चर जो है वो हम एंड करते हैं। ओके, थैंक